Hi everyone and welcome to my channel. So today we are going to make these sweet mini breads. Now they are not completely sweet because they have a very light sweet taste within them. Also the butter brushed on top of them gives a bit of salty taste to the breads. These breads are like really nice. They are soft, gooey. The texture is like really nice. It's exactly the same like you get on in the bakery stores or the confectionery shops. I'll let you know step by step how to make these breads, and these are really simple and involves not so very difficult steps along with them. And the best part about this bread recipe is that आपको कोई भी specific mold की ज़रूरत नहीं है. You can easily use the foil which you get in the markets. Also, if you're not getting them, you can definitely use in the homemade aluminium foil mold. Also, you can just top them up with some butter or some jam and you're good to go with this bread. So yeah, let's get started with the recipe soon. So to start with this bread recipe, first of all I'm taking 1 cup of warm milk. Now make sure that the milk is just warm, गुनगुना सा होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं लेना है हमें इस दूध को. And then we are mixing 1/4 cup of sugar in this. Along with that I am adding 2 teaspoons of dry activated yeast. While adding the yeast, what you need to make sure is that the yeast is dry and active. It need not to be expired, so please do check in the packet once you are adding that. और इसको whisk करके हम इसको 15 से 20 मिनट्स रख देंगे ताकि yeast जो है वो एक्टिवेट हो जाए, फर्मेंट हो जाए. तो इस तरीके का फ्रॉथ आपको दिखेगा. प्लीज़ इट इज़ एडवाइज, अगर इस तरीके का फ्रॉथ नहीं दिख रहा है तो प्लीज़ उसको फेंक दीजिए और दूसरे ईस्ट को यूज़ कीजिए. नेक्स्ट एक बाउल में हम लेंगे 2 cups ऑफ प्लेन फ्लोर विच इज़ द मैदा. Along with that I am adding 2 teaspoons of milk powder. Now milk powder is completely optional but it gives a very nice taste to the bread, so it is advised to add in. Then we will add salt as per the taste and 2 tablespoons of any vegetable oil. You can add that. It can be an olive oil or any other flavor of oil. Now we will make a well in the center and then we will start adding the yeast mix जो कि हमने बनाया था. और इस तरीके से एक वेल हम बना लेंगे और उसमें हम इसको ऐड करेंगे. जब भी इस तरीके का हम कोई भी डो फॉर्म करते हैं then it is advised to make a well in the center and then add in the liquids so that the dry ingredients get compiled in this wet liquid gradually and slowly without forming much of the lumps. तो इस तरीके से हम इसको मिक्स करते जाएंगे. एंड नाउ विद द हेल्प ऑफ अ स्पैचुला इसको अच्छे से और मिक्स कर लेंगे. द डो ऑफ दिस ब्रेड नीड नॉट टू बी रियली परफेक्ट. इसको ऐसे ही रफ डो ही फॉर्म होगा, इसका बहुत ज़्यादा स्मूथ डो नहीं फॉर्म होगा. In the last I am just going to add 1 teaspoon of oil on top of that और बस इसको इस तरीके से पैट करके और इसको 2 hours के लिए हम इसको फर्मेंट होने के लिए रख देंगे ताकि जो डो है वो राइस हो जाए. It has been 2 hours since the dough has been resting and this is how the final result looks of the dough. तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे इसमें एयर पॉकेट्स डेवलप हो गए हैं, साथ ही साथ जो डो का साइज़ है वो जस्ट डबल हो गया है. Next I am using these kind of aluminium tin molds which you get in the market. These are generally used for packing the foods and stuff. So अगर ये आपको मिल जाता तो बहुत अच्छी बात है. Then we will brush this mold with some butter so that कि जो bread है वो नीचे बेस में stick ना हो. And then with the help of 1 greased spoon we will just start putting this mix into this mold. जैसा कि मैंने पहले भी बताया है कि ये जो डो का जो मिक्स है ये बहुत ज़्यादा परफेक्ट नहीं होता है, बहुत स्मूथ नहीं होता है और ड्राई भी नहीं होता है, बस इसी कंसिस्टेंसी का रहेगा.
तो बिल्कुल भी इसमें पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है या घबराने की ज़रूरत नहीं है कि किस तरीके का डो फॉर्म हुआ है, ये इसी तरीके से रहेगा। और बस इस तरीके से हमें इस मोल्ड को फिल कर देना है। मेक श्योर कि इसको बस हाफ़ ही हम फिल करेंगे, क्योंकि जब ब्रेड बनेगी तो वो थोड़ा सा राइस होगी। नेक्स्ट, अगर आपके पास इस तरीके की मोल्ड नहीं है तो इस तरीके का एक फॉयल शीट लीजिए, स्क्वायर फॉयल शीट, और इसको जिस मेथड से मैं बता रही हूँ इसको फोल्ड करते जाइएगा। नाउ अगर आपके पास कोई स्क्वायर मोल्ड है, कोई स्क्वायर कंटेनर है, तो उसको भी आप रख सकते हैं। और अगर कोई राउंड कंटेनर है इस टाइप का तो आप इस तरीके से भी रख सकते हैं इसको। और बस इस फॉयल शीट को हम इसमें प्लेस करेंगे और इसका जो बाउल है इसका हम शेप देते जाएंगे। तो जैसे कि मैंने बताया कि अगर आपके पास कोई स्क्वायर मोल्ड है या कोई स्क्वायर कंटेनर है तो आप उस पर भी इसको रैप कर सकते हैं ईज़िली। You just have to follow the instructions like I am showing to you। और बस ये इस तरीके से सील हो जाएगा। और अब धीरे से इस बोल को हम बाहर निकाल लेंगे। तो इस तरीके का कुछ ही फॉर्म हो जाएगा। नेक्स्ट जो इसके एंड्स हैं इसको हम अंदर की तरफ हम फोल्ड कर देंगे ताकि जो एजेस हैं वो सील हो जाएं। ऑल्सो अगर आप ये भी नहीं बना सकते तो अगर आपके पास कोई भी कपकेक मोल्ड है या कोई भी केक मोल्ड है तो उसमें भी आप इस ब्रेड को ईज़िली बना सकते हैं। और इसमें भी हम इस ब्रेड के मिक्स को डाल देंगे। इस मोल्ड में मैंने ग्रीस नहीं किया बिकॉज़ इट वाज नॉट रिक्वायर्ड। तो इसमें भी थोड़ा थोड़ा सा मिक्स इस तरीके से हम डाल देंगे। So all the molds are completely filled and as you can see कि मैंने इसको सिर्फ हाफ लेवल तक ही फिल किया है। Now next I am topping these dough with some chopped almonds or rather it is a sliced almond। तो उससे हम इसको टॉप कर देंगे। You can take any toppings of your choice। Along with that I am also taking some toasted sesame यानी कि टोस्टेड जो वाइट तिल होता है उसको भी हम लेंगे और इस तरीके से हल्का सा पैट कर देंगे। एंड विच इज़ एवरीवन्स फेवरेट, इट इज़ मिक्स्ड फ्लेवर टूटी फ्रूटी, और इसको भी हम इस पर डाल देंगे। अगर ज़्यादा स्वीट ब्रेड आपको पसंद है तो आप टूटी फ्रूटी भी यूज़ कर सकते हैं। और इफ़ यू आर मेकिंग फॉर द किड्स यू कैन डेफिनेटली गो ऑन विद दिस ऑप्शन विदाउट एनी डाउट। तो इस तरीके से इसको टॉप कर देंगे। ऑल्सो इन माई स्मॉल मिनी ब्रेड ऑल्सो आई एम पुटिंग इन दिस टूटी फ्रूटी। नाउ दीज ब्रेड्स आर कम्प्लीटली रेडी टू बी बेक्ड। तो सबसे पहले माइक्रोवेव को हम प्री हीट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने कन्वेक्शन मोड सेलेक्ट किया है 180 डिग्री, और 180 डिग्री पर हम इसको प्री हीट करने के लिए छोड़ देंगे। तो अब माइक्रोवेव जो है वो कन्वेक्शन मोड पर प्री हीट हो चुका है। नेक्स्ट आई एम यूजिंग इन दिस हाई वायर रैक, और इसको माइक्रोवेव के अंदर हम प्लेस कर देंगे। और फिर इन फॉइल मोल्ड्स को हम इसमें ट्रे के ऊपर हम रख देंगे। नेक्स्ट आई विल सेट द टाइमर फॉर अलोंग 10 मिनट्स, और 10 मिनट्स के लिए इसको 180 डिग्री पर हम बेक कर देंगे। 180 डिग्री पर ये 10 मिनट से बेक हो रहे थे। तो ब्रेड आप देख सकते हैं पूरी अच्छी तरीके से राइस हो चुकी है, बट कन्वेक्शन मोड यूज़ करने पर माइक्रोवेव में ज़्यादा ब्राउनिंग नहीं आती है। तो अब हम सिलेक्ट कर रहे हैं ग्रिल मोड, और इस पर हम बस 1 मिनट के लिए ग्रिल करेंगे ताकि जो ऊपर से एक अच्छा सा ब्राउन सा जो कलर होता है, टेक्सचर होता है, वो आ जाएगा। सो दिस इज़ द फाइनल आउटकम एंड गाइज इट इज़ जस्ट so very fantastic। I'm simply loving these breads।
दे लुक सो वेरी यमी एंड डिलिशियस। द फाइनल स्टेप इज़ कि हम इस पर थोड़ा सा बटर ब्रश कर देंगे। ट्रस्ट मी गाइस, ये स्टेप करने से जो ब्रेड है वो सुपर यमी और डिलिशियस हो जाती है, साथ ही साथ बहुत ज़्यादा मॉइस्ट रहती है। और जो भी इसके ऊपर ये आलमंड्स लगे उस वजह से जो ऊपर का जो टेक्सचर है बहुत ही ज़्यादा क्रंची सा हो जाता है और अंदर की जो ब्रेड है वो उतनी ही ज़्यादा सॉफ्ट और मॉइस्ट है। सो ऑल इन ऑल द थिंग इज़ कि ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है। तो इस तरीके से हमने इन सारी ब्रेड्स पर बटर को ब्रश कर दिया है और अब हम इसको कवर करके किसी भी किचन टॉवल से जस्ट 4-5 मिनट्स हम इसे छोड़ देंगे ताकि बटर अंदर तक इन्फ्यूज़ हो जाए। एंड आवर ब्रेड इज़ रेडी। These can also be easily served for the parties. Also, along with that, you can also give them in the tiffins of your kids. They will simply love these breads. तो इसका अगर मैं आपको टेक्सचर दिखाऊं, पीछे से आप देख सकते हैं कि इसमें कितने अच्छे एयर पॉकेट्स आए हैं। ये जो एयर पॉकेट्स हैं ये साइन है इस चीज़ का कि आपकी ब्रेड कितनी ज़्यादा सॉफ्ट, फ्लफ़ी और अच्छी बनी है। अब मैं एक ब्रेड को स्लाइस करके भी दिखा देती हूँ। तो अंदर से भी आप देख सकते हैं कि इसका टेक्सचर बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। सो गाइज़ प्लीज़ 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 डू ट्राई दिस रेसिपी। बहुत ही ज़्यादा सिंपल स्टेप्स है। आई डोंट थिंक कि इससे ज़्यादा सिंपल स्टेप्स किसी ब्रेड की रेसिपी में हो सकते हैं। एंड लेट मी नो योर एक्सपीरियंसेस इन द कमेंट सेक्शन। और मेरे चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और प्लीज़ उस बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरी वीडियोस के रेगुलर नोटिफिकेशंस मिलते रहें। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। टिल देन स्टे ब्लेस्ड, हैप्पी कुकिंग एंड बाय।